आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गोल, होठों को करके गोल, सीटी बजा के बोल। लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गोल, होठों को करके गोल, सीटी बजा के बोल। मुर्गी का जाने अंडे का क्या होगा, अरे लाइफ मिलेगी। Good evening, my dear children. What a memorable moment. Seeing 1500 children preparing at every corner to make this annual day the best possible, glorious day gives you so much sense of satisfaction. Your achievements, whether in scholastic or co-scholastic area, are hugely appreciable. Confusion ही confusion है, solution कुछ पता नहीं, solution जो बिना question क्या था पता नहीं। दिल जो तेरा बात बात पे घबराए, दिल पे रख के हाथ उसे तू फुसला ले। दिल इडियट है, प्यार से उसको समझा ले। होठ घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज मैन, अरे चाचू ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज कोई न जाने अपना फ्यूचर क्या होगा। रंजना चलो खाने पे चले। बोल भैया ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज मैन, अरे चाचू ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज मैन। जब लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल तो होटो। यहाँ हम लोगों ने आज की इस बैले का यही थीम लिया, जिसमें हमारे सारे स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया और हम लोगों ने कोशिश की कि उनकी उन कैपेबिलिटीज़ को बाहर लेकर आए जो वो लेकर आना चाहते हैं। उन बहुत अच्छे से एज अ टीम वर्क सबने काम किया है और जो हमारी प्रेजेंटेशन है वो आपके सामने है। कोई न जाने अपना फ्यूचर क्या होगा, होठ घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया ऑरेंज मैन, अरे बोली ऑरेंज मैन, अरे पकड़े ऑरेंज मैन, अरे भैया ऑरेंज सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। जो ही बदली दिल की ताल है, यूं ही आया एक ख्याल है, पाते हमें जिंदगी एक बार, क्यों न करे कोई हम इसका प्यार, जाने किसका है हमें इंतजार।
मीठी हो वो है जिंदगी, सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी, सूरज की Hi, I am Kashish. I am the choreographer in Indraprastha for their annual function of 2023. And the things are going very well. The kids are very hardworking. They are cooperating with us very well. And I'm loving the journey to the annual function. ये जिंदगी यही है और यही, सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी. Hello everyone, this is Karan Gupta and I am the choreographer of Indraprastha International School and I am teaching class 3rd, 6th and 11th and I am very excited and they all are doing very well and they all are very hardworking and let's see what will happen on annual function day and let's see, meet there everyone, see you soon. देखो देखो क्या वो पेड़ है, चादर ओढ़े या खड़ा कोई. कहते हैं एक अच्छा बेहतरीन टीचर भविष्य की चाबी होता है. वो अपने स्टूडेंट्स को देखता है और समझता है कि वो क्या नहीं कर सकते और ये समझकर कि वो क्या नहीं कर सकते उनसे वो करवाता है जो वो नहीं कर सकते और उनको कैपेबल बनाता है. ये सिर्फ हमारे बैले का थीम ही नहीं, ये हर टीचर का फलसफा है. ऐसा ही जैसी नजर अपनी, खुल के सोचे आओ, पंख जरा फैलाओ, रंग नए बिखराओ, चलो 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 नए ख्वाब बुन ले. बम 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 बोले, बम चिक बोले, और मस्ती में डोले, बम बम बोले, मस्ती में डोले, बम बम बोले, मस्ती में तू डोल रे. बम बम बोले, मस्ती में डोले, बम बम बोले, मस्ती में तू डोल रे. भला मछलियां भी क्यों उड़ती नहीं, ऐसे भी सोचो ना, सोचो सूरज रोज नहाए या बाल भिगो के ये बुद्धू बनाए, हमें ये सारे तारे टिमटिमाए या फिर गुस्से में कुछ बड़बड़ाते रहे. With so much of hectic preparation going on, so much of activity in the school, the entire school corridors are reverberating with the echoes of these excited children. I think it lends so much of excitement to the air. The annual day celebration in the academic calendar holds such an importance for the staff, the students, everybody. For all of you who are behind the scenes also. I think we're looking forward to a gala event tomorrow. All the best, team. रट रट के क्यों टैंकर फुल, आंखें बंद तो डब्बा गुल, ओए बंद दरवाजे खोल रे, हो जा बिंदास बोल रे, मैं भी हूँ तू भी है, ओ मैं भी. Hello everyone, this is Raghav, choreographer of Indraprastha International School. मुझे बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे बच्चों के साथ डांस करके, डांस सिखा के. बच्चे यहाँ पे काफ़ी कोऑपरेट हैं. मुझे एनुअल डे का इंतज़ार है. ऐसी रंगों भरी अपनी दुनिया है क्यों, सोचो तो सोचो ना, प्यार से चुन के इन रंगों को. I tell you, you are the best children. You are the role model for generations to come. You are the leaders of tomorrow because you know
how to face the challenges of life. One who is able to get up whenever there is a failure is actually the winner. So dear children, proud of you and looking forward to tomorrow, Friday, November 24th at 5:15 p.m. That glorious moment when I stand along with your parents to applaud, appreciate your efforts in the form of grand annual day function. All the best, children. I am fan of you. Are you ready for the annual day? Are you excited? Should I keep it light, stay out of the fight? No one's gonna listen to me. If I write a song, preaching what is wrong, will they let me sing on TV? Should I keep it light?